हेलो, गुड मॉर्निंग एवरीवन स्टूडेंट्स. स्टूडेंट्स, टुडे वी विल सी हिस्ट्री लेसन नंबर 2. सी लेसन नेम इज यूरोप एंड इंडिया. सो स्टूडेंट्स, इन प्रीवियस फर्स्ट एंड सेकंड वी हैव फाइंड आउट द न्यू वर्ड्स एंड टुडे वी विल सी लेसन नंबर 2's फर्स्ट पार्ट. ओके, सी फर्स्ट पैसेज. During the modern period, the various happening in Europe had its impact on India. Therefore, while studying the period of modern Indian history, we have to study the events happening in Europe during this period. So, first dekho, period of a Renaissance. See, in history of Europe, the last phase of period, that is 13th to 16th century, is known as a period of Renaissance. Students, underline this. Students, see, underline this sentence. 13th to 16th century is known as a period of Renaissance. During this period, reformations, religions, reforms, movements, and geographical discoveries led the foundation of a modern era, and hence this period is known as the age of Renaissance. Students, underline this line. Age of a Renaissance means 13th to 16th century. This period is known as a age of Renaissance, and during this period in the field of art, architecture, philosophy, etc., there was a revival of a Greek and Roman traditions which gave momentum to an overall development. So students, see, in this 13th to 16th centuries, in this period the field of art, architecture and philosophy, in these fields there are a revival of a Greek and Roman traditions. Means in 13 to 16 period mein jo arts hai, architecture hai, jo philosophy hai, un sab par Greek un logon ke traditions ka bahut hi impact hai. Okay, see, during the Renaissance, humanization was given great impetus, and there was a change in the outlook of a treating each other to human beings, and instead of a religion, man become center point of a ideology. So students, see, in the period of 13th to 16th century, in this period the first main subject or a main first point or a main first ideology is man, not a religion. Means देखो, आज भी जब हम समाज में देखते हैं कि लोग रिलीजन के द्वारा हम लोगों में एक दूसरे में भेदभाव करते हैं, ऊंच नीच करते हैं, वो हाई रिलीजन का है, वो लो रिलीजन का है, कास्ट का है, ऐसे करते हैं. बट इन 13 टू 16 पीरियड सेंचुरीज पीरियड मीन्स रिनाइसिस पीरियड, देर आर ए नो डिस्क्रिमिनेशंस. Only man is a main point or main ideology of human beings. Okay, after seeing the reform movement spread through all sectors of human life, through knowledge, science, and as well as different sections of arts, and we can observe the discoveries of a reform movements. Okay. So students, see, in this period means in the Renaissance period, there are a human life is very sectors spread out. मतलब जो human जो life है वो बहुत ही parts में divide हो गई है. जैसे for example knowledge हो, science हो, उनके से arts के sections हो, मतलब लोगों का knowledge बढ़ गया, उनके विचारों में साइंस आने लगा, मतलब वो किसी प्रकार से
अंधश्रद्धा नहीं मानने लगे, वो हर चीज में, हर चीज में साइंस ढूंढने लगे। एंड वी कैन ऑब्जर्व द डिस्कवरीज ऑफ ए रिफॉर्म मूवमेंट्स। सो जब ये सारी बातें ह्यूमन लाइफ में इंक्लूड होने लगी, तो उन लोगों की जो लाइफ है ना, उनमें भी बहुत सारा डिफरेंस होने लगा और बहुत सारे डिस्कवरीज होने लगे। आफ्टर सी द आर्ट ऑफ ए लिटरेचर ऑफ ए रिनाइसेंस पीरियड डिपिक्ट सेंटिमेंट्स एंड इमोशंस ऑफ ह्यूमन बींग्स। लिटरेचर वॉज प्रोड्यूस्ड इन लोकल लैंग्वेज फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग टू कॉमन पीपल। ड्यूरिंग 1950s AD, जॉनसन्स गुटनबर्ग फ्रॉम जर्मनी डिस्कवर्ड द प्रिंटिंग प्रेस। एंड ड्यू टू दिस डिस्कवरी, न्यू आइडियाज, कंसेप्ट एंड नॉलेज रीच टू ऑल सेक्शंस ऑफ सोसाइटी। सो स्टूडेंट्स, सी जॉन्स गुटनबर्ग फ्रॉम जर्मनी, ही वॉज ए ग्रेट डिस्कवर एंड ही डिस्कवर ए प्रिंटिंग प्रेस। अंडरलाइन दिस पॉइंट, प्रिंटिंग प्रेस। ओके, सो व्हेन द प्रिंटिंग प्रेस डिस्कवर्ड, सो दिस टाइम सो मेनी न्यू आइडियाज, न्यू कंसेप्ट एंड न्यू नॉलेज आर रीच टू ऑल सेक्शंस ऑफ सोसाइटी। जैसे प्रिंटिंग प्रेस का इन्वेंशन हो गया, तो बहुत सारी जो चीज़ें हैं, बहुत सारी जो बातें हैं, वो बातें प्रिंटिंग होने लगी, मतलब लिखी जाने लगी। तो उसके द्वारा उसका नॉलेज भी बढ़ गया और उसकी डिस्कवरी भी बढ़ गई। आफ्टर सी रिलीजियस रिफॉर्म्स मूवमेंट्स। ओके, सी द इंडिपेंडेंट इंटेलेक्चुअल अटैक द ओल्ड रिलीजियस आइडियोलॉजीज ऑफ ए रोमन कैथोलिक चर्च। द चर्चिज प्रीस्टेस वेयर टेकिंग एडवांटेज ऑफ द इग्नोरेंस ऑफ द पीपल एंड वेयर इंक्लूडेड इन अननेसेसरी रिचुअल्स। दे लूटेड द पीपल इन नेम ऑफ ए रिलीजन्स। द मूवमेंट ऑफ बिगेन अगेंस्ट इट इज नोन एज ए रिलीजियस रिफॉर्म्स मूवमेंट्स। एंड ड्यू टू दिस मूवमेंट ह्यूमन फ्रीडम एंड रोटेशनलाइजेशन गेन मोर इम्पोर्टेंस। सो स्टूडेंट्स, सी रिलीजियस रिफॉर्म्स मूवमेंट्स। सी रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स इज नोन एज अ मूवमेंट दैट बिगैन अगेंस्ट द रिलीजियस रिफॉर्म्स। मतलब रिलीजियस के अगेंस्ट जो मूवमेंट की थी, इज नोन एज ए रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट। आफ्टर सी जोग्राफिकल डिस्कवरीज। इन 1453 AD, द ऑटोमन टर्क्स कॉन्कर्ड कॉन्स्टेंटिनोपोल इन इस्तनबुल, विच वॉज द कैपिटल ऑफ ए बेंजाइन एम्पायर। एंड द ओवरलोड ट्रेड रूट ज्वाइनिंग एशिया एंड यूरोप वेंट थ्रू दिस सिटी। सिंस द टर्क्स ब्लॉक दिस रूट एंड देर वॉज इन नीड ऑफ ए फाइंडिंग अल्टरनेटिव ट्रेड रूट फॉर द यूरोपियन कंट्रीज टू रीच एशिया। And this led to a new phase of a geographical discoveries. See students, in the Asia to Europe, इन दोनों कॉन्टिनेंट में ट्रेडिंग करने के लिए ये न्यू रूट्स फाइंड आउट हुआ। जब ये रूट फाइंड आउट हुआ, तो एशिया में बहुत सारे अदर कॉन्टिनेंट से ट्रेडर्स आने लगे और हमारे इंडिया की हमारे एशिया कॉन्टिनेंट में जो भी सारे रूट्स है, जो सारे ट्रेड्स है, वो ट्रेड्स भी बाहर जाने लगे, क्योंकि यहाँ पर रूट्स का मतलब रोड का डिस्कवरीज हो गई। ओके, अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है देखो स्टूडेंट्स, इंटेलेक्चुअल रिवोल्यूशंस इन यूरोप। सो दिस पॉइंट्स टुडे वी विल सी एंड टुडेज होमवर्क। See, let us know geographical discoveries. Read this passage and write in your notebook. Okay, so next lecture, next point. Okay, bye bye students.